जब एक फाइटर जेट में इमरजेंसी होती है तो हमेशा सेकेंड वाला पायलट ही सबसे पहले बाहर क्यों निकलता है, फर्स्ट वाला क्यों नहीं? दरअसल सीट इजेक्शन एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, खास करके 2 सीटर प्लेन में, क्योंकि उसमें अगर फर्स्ट सीट पहले इजेक्ट हुई तो पहली सीट के नीचे लगे रॉकेट दूसरी सीट पर बैठे पायलट को फ्राई कर सकते हैं, बिल्कुल क्रिस्पी लेग पीस की तरह। साथ ही दोनों पायलट आपस में भी टकरा सकते हैं। इसीलिए इजेक्शन के समय हमेशा पहले दूसरा ऊपर जाता है फिर पहला ऊपर जाता है, ताकि दोनों जिंदा वापस नीचे आ सके, वरना फाइटर जेट में फाइट करने के बजाय दुनिया से ही फाइट हो जाएंगे। वैसे आप फाइट करते समय बुद्धि का प्रयोग करते हैं या फिर बल का या फिर कुछ और का, नीचे कमेंट में बताएं।